नमस्कार मु विश्वज्योति फिजियोथेरापिस्ट मु आपण मानक आमर ए फिजियोथेरापी चिकित्सा यूट्यूब चैनल रे स्वागत जनाऊँगी। आज अध्याय आम देखा कि आंठू गंठी जो डिफरेंट टाइप रो साउंड बाहरी थाए नॉइज बाहरी थाए जार सेमिति प्रोब्लेम होतुबो सेरा कोन पई बाहरी थाए एवं जदि बाहरतुबो आपण कोन सब घरोई उपचार करि परिबे। देखो आंठू प्रायतः अनेक लोक कंप्लेन करथांती कि आंठू डिफरेंट टाइप रो साउंड बाहर बोलिकी जमती कि आपण तलू बसिकी उठिला बेले गोटे साउंड होतुबो या आपण सीढ़ी चलला बेले साउंड होतुबो या अनेक लोक चलिला बेले मध्य साउंड कंप्लेन करथांती। आउ मझिरे कहिथांती कि आंठू जॉइंट फुटुची तले बसिला बेले घसी घसीला बेले साउंड होची आ हाथ लगेगी एमती छुईला बेले को टिके वाइब्रेशन भलिया टिके टिके माइल्ड वाइब्रेशन भलिया फील होची बोलिकी कंप्लेन करथांती। आउ ये जो साउंड बाहर अनेक लोक डरी जाते कि आउ सही साउंड प्रोब्लेम को ही नहीं कि अनेक लोक डाक्तर को परामर्श नहीं था जो मैंने भी फिजियोथेरापी डिपार्टमेंट को आसी था आंठू गंठी प्रोब्लेम नहीं कि से भर अनेक लोक कंप्लेन मेन कंप्लेन थाए कि आंठू जॉइंट रु डिफरेंट टाइप रो साउंड बाहर जमीक आंठू फुटुची बोली प्राय लोक कहते आंठू फुटुची आउ अलग टाइप रो घसी है भाया साउंड बाहर बोलिकी कंप्लेन करते। तो ये जो आंठू जॉइंट जो साउंड जो बाहर थाए जो घसी है देखिए प्राय यार अनेक गुड़ाए कारण थाए जमीक ये कारण गुड़ाक दी भाग विभक्त कराई जमीक गोटे पैथोलॉजिकल कारण आ गोटे हूँ आप फिजियोलॉजिकल कज बोलिकी कह हुए। तो पैथोलॉजिकल कज रे कौन हुए तो आपणकर किसी ना किसी गोटे प्रोब्लेम थी आंठू जॉइंट रे जमीक धर दिंतु ओल्ड एज रे मोर देन 50 एज ग्रुप रदि ए टाइप रो साउंड होतुबो ताहेले मुख्यतः सेटा मे बी डिजेनरेटिव जॉइंट चेंजेस पई हे थाई पारे। डिजेनरेटिव जॉइंट चेंजेस कहले कोन ना आपनकर आंठू भितरे जो कार्टिलेज गुडा को थाए से गुडा को घसी कि नष्ट हो जाई थाई पारे। तो जहा द्वारा कि आपनकर दीटा हाड़ घसी हे थाई पारे आंठू जॉइंट भितरे आ गोटे आपनकर आंठू जॉइंट भितरे गोटे रस थाए जोटा को आमे सियानोवियल फ्लूइड बोली कहिताउ से फ्लूइड मात्रा मध्य कमी गले से कौन हम घसी हेबो तापरे से मझिरे जो कार्टिलेज थाए से कार्टिलेज डैमेज होता है जो द्वारा कि बोन को हाड़ घसी है साउंड बाहर चांसेस थाए एज ग्रुप रे। सेमती यंगर एज जनरेशन रे कौन होता है आमर ये जो चक्की हाड़टा अच्छी आंठू रे से चक्की हाड़ पर्टिकुलाली जमी मुव करने कथा जो न मुव करुव जो भाव में घसी मुवमेंट करने कथा न करिके ऑड वे रे जदि मुवमेंट करुव ताहले भी से मध्य तार सराउंडिंग बोनी स्ट्रक्चर जो अच्छी से घसी है सेटा साउंड नॉइज करिवार चांसेस थाए। से यंग एज रे प्राय आम दीटा कंडीशन अच्छी जमी कंड्रोमालेशिया पाटेला बोली जोटा आप चक्की हाड़र पछपटे जो कार्टिलेजटा थाए कार्टिलेजटा डैमेज हो जाए। तो यही केस रे मध्य आपणकर पटेलाटा आपणकर ये जो जंघ हाड़ सांगे घसी है जो साउंड क्रिएट करिवार चांसेस थाए। आ गोटे कंडीशन अच्छी यंग एज ग्रुप रे देखा जाए पैटेलोफिमोरल पेन सिंड्रोम बोली कहता। तो आपणकर एथिरे कौन हुए कि पटेला आपन चक्की हाड़टा जमती जो वे रे मूवमेंट करने कथा से नॉर्मल वे रे मूवमेंट न करके एबनॉर्मल वे रे मूवमेंट करता है जो द्वारा कि से बेसी गोटे पार्ट रे बेसी घसी है कि नॉइज करिवार चांसेस थाए माने साउंड करिवार चांस। आ गोटे होची पैटेलोफिमोरल इंस्टेबिलिटी। तो ये जो पैथोलॉजिकल कारण गुडा थाए मुख्यतः ये आपनकर जॉइंट रो साउंड आसुथबो शब्द आसुथबो ता संगे आपनकर जॉइंट रे अन्य गुड़ाए एसोसिएटेड सिम्पटम्स गुड़ाक मध्य थाए जेमिति कि आपनकर आंठू रे बिंधा थिबो जॉइंट्स रे पेन होतबो ता संगे आंठू रे स्वेलिंग थाई पारे आंठू फुली जाई थाई पारे ता संगे जॉइंट भितरे पानी जमी जिवार जोटा कि आमे जॉइंट इफ्यूजन कहू सेही प्रोब्लेम थिवार चांसेस थाए। तो ये पैथोलॉजिकल कज रे आपनकर जॉइंट रु खाली आपनकर साउंड आसेनी ता संगे एसोसिएटेड प्रोब्लेम गुड़ाक थाए जेमिति कि जॉइंट पेन जॉइंट स्वेलिंग या आपनकर जॉइंट इफ्यूजन ए तीन प्रोब्लेम थिवार चांसेस अछि। आहुरी गुडाई कारण अछि जेमिति कि जहार लिगामेंट इंजुरी हे जाइथिबो या आपनकर मेनिस्कस इंजुरी हे जाइथिबो तो सेमानक केस रे मध्य जॉइंट रो साउंड आसीवार चांसेस थाए। तो ए गुडाक कारण जदि थिबो आपनकर ये जो पेन थिबो स्वेलिंग थिबो इफ्यूजन थिबो ता संगे आपन हिस्ट्री ऑफ इंजुरी थिबो आप आगुरी केबे पड़ी जाइथिबो या माड़ होइथिबो आ ता संगे साउंड आसुथबो ताहले तुरंत आपण डाक्तरक परामर्श नेबा कथा एवं डाक्तरक परामर्श हिसाब रे जहा जहा भी ट्रीटमेंट आपन को कुहा हबो
से ट्रीटमेंट गुड़ाक से हिसाब से ट्रीटमेंट नवा कथा किंतु मैक्सिमम केस अराउंड 80 टू 90% केस रे आपनकर फिजियोलॉजिकल कॉज था फिजियोलॉजिकल कॉज रे कोन कि एथरे आपनकर कोन हुए जो साउंड बाहर फिजियोलॉजिकल कॉज रे स्टडी कोइ कि आपनकर गोटे साइनोवियल फ्लूइड जो जॉइंट्स भितर जो फ्लूइडटा थाए से फ्लूइड रो कोन हुए आपन गैस बबल गुडा को फॉर्मेशन हुए तो आपन जेतेबेले बेंड है कि सीधा हेबे से गैस बबलटा रिलीज हुए सेठो जॉइंट्स सरफेस रो बाहर को रिलीज हुए तो सेही जेतेबेले रिलीज हुए सेही गोटे नॉइज करिके बा साउंड करिके रिलीज हुए तो सेहीटा गोटे साउंड जोतरे टक टक फुटीवार साउंड थाए आ गोटे क्रिक क्रिक साउंड गोटे होथाय आपण जेतेबेले देखिबे बसिबा उठला समय रे एई समय रे प्रायतः एटा बोन को बोन घोसी जाउथा जेमति कि मेनली एक्चुअली आपनकर ए जो चक्की हाड़टा आपनकर जंघ हाड़ संगे घोसी की भी साउंड क्रिएट करि थाए तो ये जो फिजियोलॉजिकल कॉज थाए एथिरे आपनकर ना पेन थाए पेन होबो नाही स्वेलिंग नथिबो जॉइंट रे फुला नथिबो ता संगे जॉइंट रे जो पानी जमी जे थाए जोटा को इफ्यूजन बोली कहताउ से प्रॉब्लम गुडा को एथिरे न थाए तो खाली साउंड होथाय तो फास्ट हो जे आपण जानिले कि गैस बबल रिलीज होआ पे आपनकर साउंड क्रिएट होए जॉइंट रो तापरे आ गोटे सेकेंडा होचे आपनकर चक्की हाड़टा घसी की गोटे साउंड क्रिएट करे आ गोटे आपनकर होचे लिगामेंट आ टेंडन स्नैपिंग बोली की कहता आम ए जो लिगामेंट आ टेंडन गुड़ाक थाए मसल रो एंड पार्ट गुड़ाक लिगामेंट जो जॉइंट्स भितर जो लिगामेंट गुड़ाक थाए ए गुड़ाक कोन होबो आपनकर बोनी एरिया गुड़ाक अछि हाड़ रे घसी की एपट सेपट मूव करि थाए तो ये जो मूवमेंट गुड़ाक मध्य स्नैप हे की आपनकर कोन होय आपनकर ए जो साउंड क्रिएट करि थाए साउंड हो थाए आ जो फिजियोलॉजिकल कारण गुड़ाक थाए या पाए एमिति मुख्यतः किछि ट्रीटमेंट दरकार पड़े नाही जदि अन्य किछि असुविधा आपण सम्मुखीन करिवे ता संगे साउंड संगे ताहले आपण डाक्टर को परामर्श नै पारिबे जो साउंड नॉर्मली बिना पेन रे जो साउंड गुड़ा को क्रिएट होता है नॉर्मली जो साउंड गुड़ा बाहर थाए आपनकर किछि पेन नथिबो स्वेलिंग नथिबो या जॉइंट डिफ्यूजन नथिबो ताहले आपण दि तीनटा एक्सरसाइज अछि सेगुडा को आपण करि पारिबे जेमति कि आपण हमर कोन अछि सराउंडिंग आंठुर सराउंडिंग स्ट्रक्चर गुड़ा को हमको माने सॉफ्ट मसल्स गुड़ा को हमको रिलीज करिया को पड़े सेगुडा को रिलीज करिया कथा तापर स्ट्रेच करिया कथा तो जो द्वारा कि जो लोड थाए आंठु जॉइंट ऊपर खास करके से चक्की हाड़ ऊपर से लोडटा टिके रिलीज होबो जो द्वारा कि चक्की हाड़ जदि घसी होतबा साउंड होतबा ताहले सेटा टिके रिड्यूस होबो ता संगे हमको मसल गुड़ा को मध्य टिके स्ट्रेंथनिंग करिया कथा तो आसंतु देखिबा हम कोन कोन एक्सरसाइज करि परिबा फास्ट एक्सरसाइज रे कोन करियार अछि आपनकर थाई मसल को रिलीज करियार अछि थाई मसल को रिलीज करिया पे आपनको गोटे फोम रोलर दरकार पड़ी पारे नहले आपण एमिति मसाज बॉल जदि थिबो मसाज बॉल को या टेनिस बॉल को यूज कर पारे तो थाई ऊपर आपनको रखिवार अछि रखी के आपनको 1 मिनिट मसाज करिवार अछि तो ए भली भाव रे आपण थाई मसल्स को रिलीज करि पारिबे जोटा को हमें क्वाड्रिसेप मसल बोली कहता तापरे रिलीज करि सारला परे आपन को कोन करयार अछि ए थाई मसल को स्ट्रेच करिवार अछि थाई मसल को स्ट्रेच केमिति करिवे ना ए भली भाव रे पेटी सोई जिवे देन ए भली भाव रे धरि की याको टाणीवे टाणी के पछरे जेति के हे पारिबो होल्ड करि के रखिवे 10 टू 20 सेकंड होल्ड करि के रखिवे देन छाड़ीवे ए भली भाव रे आपन 3 टू 5 टाइम्स आपन स्ट्रेच करि पारिबे तो एटा होची आपनकर क्वाड्रिसेप मसल रा स्ट्रेचिंग आउ रिलीज ता संगे आपण हैमस्ट्रिंग मसल को मध्य स्ट्रेचिंग बा रिलीज करि पारिबे तो आपण मसाज बो या आपनकर जदी फोम रोलर थबो ताको यूज करि के ए भली भाव रे आपण हैमस्ट्रिंग मसल को रिलीज करि पारिबे तो हैमस्ट्रिंग मसल को ए भली भाव रे रिलीज करिवे बॉल या फोम रोलर जहा भी ए भली पछपट मसल रे ए भली भाव रे रखी के आपण मसल टा को रिलीज कर सारले 1 टू 2 मिनिट रिलीज कर सारले देन आपण याको स्ट्रेचिंग करबार अछि तो स्ट्रेचिंग केमिति करिवे ना ए भली भाव रे धरिवे देन गोड़ को ए भली भाव रे सीधा करिवे होल्ड करके रखिवे 20 सेकंड देन छाड़िवे ए भली भाव रे 10 टू 20 सेकंड होल्ड करके रखियार अछि स्ट्रेच करके देन छाड़िवे ए भली भाव रे 3 टू 5 टाइम्स आपण हैमस्ट्रिंग मसल को ए जो पछपट मसल को स्ट्रेच करि पारिवे देन ए स्ट्रेचिंग आउ रिलीज परे आपण हमर ए थाई क्वाड्रिसेप मसल
आमर ये जो ग्लूटियस मसल को ये दी मसल को स्ट्रेंथनिंग करिवार अछि तो याकू स्ट्रेंथनिंग करिया पय दी तीनटा एक्सरसाइज अछि ए भली भाबरे आपण करि पारबे तो ये एक्सरसाइज गुडा जनरली यंगर जनरेशन पाई ठीक हे थाए तो आपणकर जदि यंग जनरेशन जदि एमिति आपणकर चकी हाड़ प्रोब्लेम पाई जदि एटा साउंड होतबो ताले आपण माने करि पारिबे आ जो मानकर टिके एज ग्रुप थिबे जो माने कि मोर देन 40 या 50 थिबे से मानकर अन्य किछि कारण हि थाई पारे तो डॉक्टर को परामर्श नै कि आपण से हिसाब रे एक्सरसाइज करिया कथा धर दियंतु आपणकर राइट साइड रे साउंड आछी आंठुर साउंड होउची तो हमको राइट साइड रो एब्डक्टर आओ ये जो ग्लूटियस मसल्स को स्ट्रेंथनिंग करिवार अछि ता पई कोन करबे आपण लेफ्ट साइड रो आंठु को टिके बेंड कर देबे देन ए भली गोटे थेरा बेंड नै जीवो रबर बेंड टा एटा बांधी की जंघ आडे रखिबे जदि थिबो देन आपण ए भली भाबरे ए मूवमेंट को करि पारिबे तो ए मूवमेंट मु कोन करछि ना बाहर आड़ को आ पछ आड़ को नउछि ए मूवमेंट ए भली भाबरे ए मूवमेंट को अराउंड 10 टाइम्स करिवे 2 मिनिट रेस्ट नेबे देन पुनी 10 टाइम्स करिवे देन 2 मिनिट रेस्ट नेबे ए भली भाबरे आपण ए मूवमेंट को प्रैक्टिस करि पारिबे देन आमे सिंगल लेग स्क्वाटिंग करि थाउ जो आंठुर आपनकर साउंड होतो सही आंठु रे ठिया है कि सिंगल लेग स्क्वाटिंग करिया को पड़े तो सिंगल लेग स्क्वाटिंग करिया पे आपण को सही गोड़ रे सिंगल लेग स्क्वाटिंग करिवार अछि जो पट आंठु रे आपनकर साउंड होतो तो सही आंठु रे सिंगल लेग स्क्वाटिंग करिवार अछि तो ए स्क्वाटिंग को आमे हिप डोमिनेंट स्क्वाटिंग बोली कहता ग्लूट डोमिनेंट स्क्वाटिंग तो इथिरे आपनकर ए हिप जॉइंट टा बेसी मूवमेंट हबो एज कंपेयर टू आपनकर आंठु जॉइंट टा तो ए बोली भाबरे आपण एक स्क्वाटिंग टा करि परिबे तो ए बोली भाबरे आपण एक स्क्वाटिंग टा करि परिबे तो ए बोली भाबरे आपण 7 to 10 टाइम्स एटा करिवार अछि देन 1 to 2 मिनट रेस्ट नेकी पुनी 7 to 10 टाइम्स एटा करिवार अछि तो दीटा साइड ए बोली भाबरे आपण ग्लूट डोमिनेंट सिंगल लेग स्क्वाटिंग करि परिबे तो आशा करे कि वीडियोटी निश्चय आपण मानको पय उपयोगी हे परिबो एवं जदि वीडियोटी भल लागुछि ताहले आपण निजर प्रियजनक सहित वीडियोटी को शेयर करि परिबे नमस्कार।